सो हाय गाइस, आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। कौन सा फिश हम लोगों ने आज रेस्क्यू किया है, कहाँ से किया है, क्या कंडीशन है उनका, क्या एक्सीडेंट हुआ है, सब अगर आपको जानना है तो ये वीडियो पूरा एंड ये तक फटा पे देखिए। नेट। বড় আছে, ঠিক আছে, এখন ঘরে নিয়ে চল তো। ওই জয়েন্ট গোরামের পাশের অ্যাকোয়ারিয়ামটা তো রাখ গা। এত বড় মাছ দোকানে রাখবো না, বুঝলা? আর অনেকটা অনেক বড় আছে, ছোট মাছ এগুলো রাখা যাবে দোকানে। চো ঘরে নিয়ে, ঘরে মাস্টার ফিশ রেস্কিউ। মাস্টার ফিশ আ গিয়া হ্যায়। अभी एरवाना था एक बहुत बड़ा, अभी जम कर गया था रोड पे। हम लोग पकड़ के अभी पानी कम कर रहे ड्रम में, यहाँ पर टेम्पररी रखेंगे। कैटफिश गुलो के एक्वेरियम में रखो। नेट्टा नेट्टा नहीं सीस नेट्टा रे ले तो बो कोई बाबा उल्टा ना रहना। तरह तरह नेटे उठाओ, नेटा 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 আগে সুড বালা গুলোকে উঠি না, নি তারপরে জল সময় তোকে উঠাও। লাফাবে এই নেটটা, ওই নেটটা আন তো, আরেকটা সবুজ নেটটা, সবুজ নেটটা, ছোট নেটটা বিরাট লাফালো। ছোট মাছ গুলোই লাফাচ্ছে, সবুজ নেটটা এখানে আরাম থেকে বার। সাদাটাকে বড়টাকে ধরিস না, এখন বড়টাকে ধরিস না। তোরা সরে যা, তোরা সরে যা, ওইদিকে যা। আমার বড় বালা কা সাইড হচ্ছে, সাইড খোলা ভাই, ঠিক আছে। সুড বলাটা উঠা, হ্যাঁ হ্যাঁ হ্যাঁ, উঠা উঠা, এক চান্স উঠা উঠা, উঠে গেছে উঠে গেছে উঠা। না পড়ে না পড়ে না, ওইখানে নয়, এদিকে এদিকে নিয়ে আস বাবা। ই ফাটাবে নেট, নেট তো ফাটাই দি। আস্তে আস্তে ঢাল, বার কর, লেগে আছে না একদিকে, ডানাটা দেন কিসে লেগেছে। হ্যাঁ ছেড়ে গেছে, ঠিক আছে। মনস্টার ফিশ, এটা কি মাছ? আর একটাকে নিয়ে যা, ক্যাট ফিশ, ক্যাট ফিশ, সোভেল নো, ইন্ডিয়ান সোভেল নো। কোনটাকে নিয়ে আসবো? আর একটা মাগুর মাছের মতন যেটা আছে ছোট বালা, ওটাকে নিয়ে আসবো। গাইস সাইজ দেখ সকতে, মনস্টার সাইজ কা পুরা, ইন্ডিয়ান সোভেল নো বলতে হয় ইসকো, ঠিক হ্যায়। एंड एरोवाना लाइक गाड़ी में, गाड़ी से जब हम लोग उतारे उस टाइम फ़ोन मेरा पॉकेट में था, बाल्टी से जम कर गया था, थोड़ा बहुत स्केल भी उठाया उसको, हम लोग आपको दिखाएंगे। जल्दी जल्दी जल्दी, कतला मस्त तो नहीं की है ना, एड़ा खुन कॉमन हो गया मस्त तो एतो एने ची। हाँ ऊपर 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 है, ऊपर है, ডানা ফানা তো না লাগে। না না আমি তো ঠিক না ঢাল দিয়ে দিই, নিজেই বার হবে। রেটেল ক্যাটফিশ, কি নাম তোর? দাস। চল এবার আরো বানাটা দেখি কি কেস। হ্যাঁ এখন থাক, এখন থাক, দেখি আরো কিছু যদি দিই। মেন মাছ তো এখানে আছে, হিটার দিয়ে দিয়েছে এখানে, আরামসে থাকবে। একদম তলবি, ডাইরেক্ট ঢালবি, ডাইরেক্ট ঢা, জল সময় ঢেলে দে যেন না লাফায়। অমন ধর, অমন ধর, নিষ্ঠ ধর, অমন নিষ্ঠ ধর, জল সময়। আল্লাহ রে, কোথায় কোথায় চেপে যাচ্ছিল। লাগা লাগা গ্রিন লাগা, লাফাবে লাফাবে, গ্রিনটা লাগা, গ্রিনটা লাগা, একটা আস, আসটা ছাড়, আসটা বার করলো তো, একটা আস পড়ে গেছে। কিছু অসুবিধা নাই তো? ওইটা না, এটা তো মাছ দেখেছিস লাইফে, এরা এসব যে মাছ গুলো, এদের কাণ্ড মনে হয় পুকুরের মাছরা করতে পারে, তাণ্ডব মাছ এগুলো। আমার যা জিনিস দেখেছি না আমি আর বিল সাদা, আমরাই জানি, এমন এমন জিনিস দেখেছি। রাখা দিল সাইডে ভালো করে,
থাকে একা থাক এখানে বাবা, দরকার নেই। অ্যাডজাস্ট হয়ে যাবে একদিনের মধ্যে। আরে কতগুলো দুবার ঝাপালো, নিচে দেবো না। বেরোবে কি করে, যা নেটের মুখটা যা বড়, ডানা ফানা লেগে যায় দেখবি, ডানা লেগে উল্টো করে দাও। হাতে ওঠেনি, হাতে ওঠেনি তো, এক চান্স ওঠে। লাইট অফ কর দুগা, থোড়া অ্যাডজাস্ট হয়ে যাবে এগুলো জলদি। हीटर जखाना चौखना रख। सो ये था गाइस आज का वीडियो, एंड कुछ टिप्स मैं बताना चाहता हूँ आप लोगों को। लाइक एक जगह पर हम लोगों ने मिस्टेक किया, आज जो लड़का को मैंने भेजा था, मेरा फीवर था तो मैं नहीं गया था, जो लड़का गया था वो न्यू लड़का है। तो जब यहाँ से गाड़ी से हम लोगों ने उसको उतारा ड्रम में, तो ड्रम में बहुत ज़्यादा पानी था, तो उसने बोला पानी थोड़ा कम करना होगा, बहुत वेट है, हम लोग नहीं ले जा सकते। तो मैंने बोला ठीक है, पानी कम करना होगा बट ऊपर पहले कुछ लगाना होगा नेट टाइप का। तो मैं जस्ट वीडियो को पॉज करके पीछे घूमा नेट लेने के लिए, मैं जहाँ खड़ा था उसी का ठीक 4-5 फुट दूर में ड्रम रखा था, वहाँ से अरवाना पूरा जंप मारा, पूरा जंप मार के मेरा पैर का सामने आके गिर गया। गाइस आप लोग को भी पता है अरवाना एक बार गिर जाने से इजीली पकड़ना बहुत मुश्किल है, एंड ट्रस्ट मी अरवाना का साइज 2 फीट प्लस था, आप सोच रहे। एंड उस टाइम मेरा दिमाग में मतलब मैं फ़ोन फेंक दिया गाइस, लिटरली फ़ोन में हटा दिया, भाड़ में जाए, वीडियो अभी इंपॉर्टेंट नहीं है, फिश का लाइफ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं तुरंत उसका नेक पकड़ा दोनों हाथों से, मेरा हाथ में पूरा एकदम बालू सैंड वगैरह सब लग गया था, पूरा स्लीपरी हो रहा था, बट मैं एक चांस में पकड़ लिया उसका नेक का पोर्शन, एंड फिर उसको वापस ड्रम में डाला। फिर तुरंत मैं बोला नेट से कवर करो, ज़रूरत नहीं है पानी कम करने का, ऐसे ही ले चलो। तो मैं आप लोगों को एक टिप्स दे देता हूँ, इस तरह का सिचुएशन अगर आप भी फेस करते हो ड्रम में, अगर बड़े मॉन्स्टर फिश अरवाना वगैरह लाते हो, पानी अगर कम भी करना है तो छोटा बाल्टी या मग लेके आप पानी कम कीजिए, बाल्टी या ड्रम जो रहेगा उसको मतलब नीचे डाउन करके पानी मत निकालिए। एंड सेकेंड टाइम भी वो एक बार जंप किया वहाँ पर, आप लोगों ने शायद वो वाला वीडियो देखा, तो उसमें गाइस हम लोग कुछ नहीं कर सकते थे, हम लोग उसको डाल रहे थे बट वो ऊपर चढ़ गया, वापस नीचे गिर गया अपने आप ही, अरवाना वैसे ही होता है देर, मतलब बहुत ख़तरनाक जंपर है। सो एनीवे सब कुछ अभी सही है, एंड कुछ दिन ये लोग रेस्ट में रहेगा, एंड आप लोग कमेंट कीजिए मुझे इसको अपना जो मेन पॉइंट्स वगैरह है वहाँ पर डालना चाहिए, ट्राई करना चाहिए कि नहीं। मैं तो कुछ दिन अभी टैंक पे रहूँगा, एंड जितना भी फिशेस अभी आप लोगों ने देखा जो रेस्क्यू हुआ है, इसमें से कोई भी सेल पर्पस के लिए नहीं है, सब मैं खुद रहूँगा। एंड सिमिलर फिशेस कैन बी अरेंज, आप लोग अगर चाहिए उसका बेबी वगैरह बड़ा साइज का टाइम देने से हम लोग ला देंगे। तो इसमें से जो भी फिश है आप लोग प्लीज़ कॉल मत कीजिए, व्हाट्सएप मत कीजिए बाय करने के लिए, मैं ये फिश नहीं सेल करूँगा।
एंड गाइस एंड पे शॉप का अपडेट मतलब क्या ही दिखाओ, मतलब आता है हम लोग का बहुत जल्द निकल जाता है। कुछ मैं दिखा देता हूँ अभी, कुछ फ्लोरिडा गार छोटे साइज का रेड टेल, क्लाउन नाइव, टाइगर सोवेल नोज, फिर थोड़ा और एक्सोटिक में गोल्डन डोराडो भी है हम लोग के पास। प्री ऑर्डर में मोस्टली हम लोग लाते हैं, थोड़ा एक्सपेंसिव फिश रहता है। तो यही सब है, गोल्ड का कुछ और अंडा वगैरह, बड़े एंजल है, फिर कुछ ऑस्कर, पैरट, चिकलेट वगैरह, छोटा फिश तो हमेशा रहता है। तो सब का एक अलग वीडियो में बाद में बनाऊंगा, अभी मतलब सब एक ही वीडियो में अच्छा नहीं लगता है। स्पेशल जब अच्छा से स्टॉक आएगा उस टाइम में एक अच्छा वीडियो सब का बनाऊंगा। तब तक के लिए अभी कुछ रेस्क्यू होगा, और भी फिशेज रेस्क्यू होगा बाद में, एंड कुछ फिश केयर वीडियो भी आएगा। ठीक है, पहले जिस टाइप का था उस टाइप का कंटेंट आप लोग को अब मिलने वाला है। बी रेडी, चलो हैव अ नाइस डे, पीस।